ये कैसी आवाज है? बत्ती आई, बत्ती आ रही है, बत्ती आ रही है भाई। बत्ती आ रही है। दो बत्ती। जैसे इस मीटर को उस पेड़ के ऊपर रखते ही मतलब इसमें बत्तियां आना स्टार्ट हो गई, मतलब कनेक्ट हुआ मेरे से। ठीक है, तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल RKRT ऑफिशियल पर। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता है आपका भाई RKR। कैमरे पर अपने भाई अशोक है और वापस एक लोकेशन पे खड़ा हूँ, मोस्ट हॉन्टेड लोकेशन। नोएडा से यमुना एक्सप्रेसवे से लगती ये लोकेशन है। पीछे की तरफ आपको हाईवे नज़र आ रहा होगा वो पूरा। और यहाँ पर अपने एक भाई थे विजेंद्र सिंह शेखावत, उन्होंने ही यहाँ पर मेरे को बुलाया था। और पास ही में एक गांव है। ठीक है, गांव शहर जैसा ही गांव है यार, कोई लोकल गांव नहीं है। और ये इससे लगता ही एक जंगल है। स्टोरी बहुत ही क्रिएटिकल है। ठीक है, स्टोरी है एक छोटे बच्चे की जिसकी माँ अपने जानवर चराने ये छोटा सा जंगल है, इस जंगल के अंदर आती थी। और एक पता है कि यार छोटा बेबी नहीं रह सकता, ठीक है ना। तो एक पेड़ था, यहाँ से सामने की तरफ दिख रहा होगा आपको पेड़, मैं उसी के पास में हूँ, ज़्यादा दूर नहीं हूँ यार। और उस पेड़ के वो अपने बच्चे को झूला झुला रही थी, पर वो जानवरों को लेने इस जंगल के अंदर गई थी। ठीक है, इसको भाई एक बार चारों तरफ दिखो, जानवरों को लेने इस जंगल के अंदर गई थी, पर वापस उसका बच्चा नहीं मिला उसको। ये एक अनसुलझा रहस्य आज तक बना हुआ है इस जंगल का। ठीक है, और बहुत सारी कहानियां भी मैंने सुनी है यहाँ के गांव वालों से कि यार यहाँ पर उस बच्चे के रोने की अभी भी आवाज़ आती है। ठीक है, वापस वो बच्चा नहीं मिला। और उसके बाद में बोलते हैं कि इस पेड़ के पास में जैसे ही जाते हैं, बच्चे के रोने की आवाज़ें आनी स्टार्ट हो जाती है। और बहुत सारे कुछ लोगों ने कुछ देखा है, नहीं देखा है, मेरे को पता नहीं है यार, पर आज देखेंगे कि सच में कोई बच्चे की रोने की आवाज़ आती है या सिर्फ एक छलावा, कुछ भी बोल सकते हो यार। ठीक है, जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को कर दे शेयर, और सपोर्ट आपके हाथ में है। ठीक है, और यार आज स्पेशल आपकी डिमांड पे विद K2 मीटर के साथ में आया हूँ। ठीक है, K2 मीटर लेकर बच्चे की आत्मा से बात करने की कोशिश करेंगे, कनेक्ट करेंगे इस K2 मीटर से, ताकि क्या उसके साथ में हुआ समझ सके। सवालों के जवाब अगर मिलेंगे तो बात करने की कोशिश करेंगे पूरी 101%। लो आ जाओ। वैसे तो यार ये तो अशोक भाई एक बार चारों तरफ का घूम के भूल लो यार इस साइड का। ठीक है, बहुत ही अजीब पेड़ लग रहा है भाई। ये पेड़ मेरे को ये पेड़ इतना डरावना लग रहा है, और मैं खुद सोच रहा हूँ कि इस पेड़ के नीचे मैं क्यों खड़ा हूँ। ठीक है, क्या हुआ? पीछे ऊपर से आवाज आई है, क्या कोई है यहाँ पर?
क्या कोई है यहाँ पर? अगर कोई है तो मुझे अपने होने का एहसास दिलाओ। आवाज आई या मैंने ही सुनी है चो भाई? लगा यार मेरे को कुछ आवाज तो आई है मेरे को। ये कोई हंसने की आवाज तो नहीं थी यार? नहीं, ये आवाज थी रोने की शायद, है ना? अगर आप यहाँ पर हो, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाओ। आवाज आ रही है। भाई मैं भी सुन रहा हूँ या आप भी सुन रहे हो? आवाज तो आ रही है यार। ये कैसी आवाज है भाई? पीछे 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 तो पीछे तो। मुझे एहसास हो चुका है। भाई मुझे एहसास हो चुका है आप यहाँ पर हो। मैं मानता हूँ मैं आपसे यहाँ पर बात करने के लिए आया हूँ। मुझे पता है कि आपके साथ में यहाँ पर क्या हुआ क्या नहीं हुआ, पर ये मुंह हुआ अजीब तरीके से। वापस आवाज आई। दोस्तों ये जो अभी हिलाया है ना, ये अशोक भाई ने पैर रखा था, उससे पहले मुंह हुआ था ये। क्या आप मेरी बातों का जवाब दे सकते हो? मतलब बात करने के इच्छुक है जो भी यहाँ पर है। क्या आप एक छोटे से बच्चे हो? भाई आवाज तो छोटे से बच्चे की है, क्लियर रिकॉर्ड हो रही है कैमरे के अंदर। अशोक भाई सुन रहे हैं, मैं सुन रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है यार। वो हमारी बातों का जवाब नहीं दे पा रहा है शायद, वो ठीक है या समझ नहीं पा रहा है। अगर बातों का जवाब हमारे को मिलता तो आवाज आती, पर रोने की आवाज आ रही है, ठीक है। मैं चाहता हूं कि आप इस मीटर के जरिए मेरे से बात करने की कोशिश करें, मेरे से कनेक्ट हो, ताकि मैं आपकी कुछ मदद कर सकूं। मैं आपकी आत्मा का आह्वान करता हूं यहाँ पर, ठीक है। मुझे आवाज आ रही है, आपके रोने की मैं आवाज को महसूस कर पा रहा हूँ, सुन पा रहा हूँ। दोस्तों मैं माफी चाहूंगा कि लाइट कम है, ठीक है, क्योंकि मैं इस मीटर के जरिए कनेक्ट करवाना चाहता हूँ जो भी चीज है यहाँ पर। क्या आप यहाँ पर एक हो या एक से ज्यादा? अगर आप एक से ज्यादा हो तो मीटर पर साइन दे। अगर आप एक से ज्यादा हो यहाँ पर
तो मीटर पर साइन दे, बत्ती जला के दिखाए मेरे को। मैं मानता हूं कि आपकी एनर्जी यहाँ पर ज्यादा है। जब आपकी रोने की आवाज आ सकती है तो मैं चाहता हूं कि मीटर पर मेरे से कनेक्ट हो ताकि मैं बात कर सकूं आपसे। मैं आपको मोक्ष दिलवाने में आपकी पूरी सहायता करूंगा यहाँ पर। रेस्पॉन्स आना बंद हो गया अचानक से। दोस्तों अचानक जैसे ही मैंने इस मीटर पे कुछ बात करने की कोशिश करी है, बिल्कुल रेस्पॉन्स आना बंद हो गया। और मैं इस पेड़ के जैसे ही पास में आता हूँ तो रोने की अजीब सी आवाज आती है। अब पता नहीं क्या है। क्यों ना भाई इसके ऊपर रख के ट्राई करे क्या किलोमीटर को? पेड़ के ऊपर? हाँ यार रख लेते हैं। रोने की आवाज। हाँ भाई 1 मिनट लाइट बंद करता हूँ। भाई मीटर पे बत्तियां जल रही है भाई। हैं? हाँ यार बत्ती आ रही है भाई। वो चीज पास में ही है। क्या आप यहाँ पर एक छोटे बच्चे की आत्मा हो? अगर आप हो तो मीटर पर 2 बत्ती दो। अशोक भाई बत्ती आ रही है। 2 बत्ती। अशोक भाई 2 बत्ती। 2 बत्ती आ रही है भाई। भाई लाइट एक बार लाइट चालू करो। दोस्तों 1 मिनट, मैं इस लाइट को बंद करवाता हूँ, ठीक है? और थोड़ा मीटर के पास में कैमरे को लेके आते हैं, फिर बात करने की कोशिश करते हैं यहाँ से, ठीक है? अशोक भाई आगे हो। 1 बत्ती आ रही है भाई, लाइट बंद करो। मैं जान सकता हूं कि आपकी मौत यहाँ पर कैसे हुई? दोस्तों रोने की आवाज आ रही है और लगातार मीटर पर बत्तियां जल रही है यार, आपके सामने है मतलब। अशोक भाई वहां से उठाते बंद हो गया यार। ये इस पेड़ से ही कनेक्टेड है यार। इस पेड़ से ही साइन मिल रहा है। मतलब मैंने इस मीटर को जैसे ही उस पेड़ के ऊपर रखा, जैसे इस मीटर को उस पेड़ के ऊपर रखते ही मतलब इसमें बत्तियां आना स्टार्ट हो गई, मतलब कनेक्ट हुआ मेरे से, ठीक है? ये आवाज कहाँ से आ रही है यार? क्या आप चाहते कि हम यहाँ से चले जाए? हल्का सा टाइप में हल्का सा साइन मिला है टाइप का, जैसे एक बच्चा रोता है ना इसका क्या मतलब हो सकता है वापस? इस साइन को क्या समझे भाई? वापस मूवमेंट हुआ है। हाँ यार। क्या आप चाहते हो मैं यहाँ से चला जाऊं? ठीक है, मैं यहाँ से जाने के लिए तैयार हूं। मैं चाहता हूं कि ये जो प्रेत योनि है इससे मैं मुक्ति दिलाऊं आपको। क्या आप आपकी माँ से मिलना चाहोगे वापस? भाई बहुत माँ दुख होता है यार, मेरा बार बार क्या कर रहे हो भाई यार? चलते हैं यार यहाँ से। दोस्तों इस चीज का मसला
मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं ये जो भी बच्चा है उसकी आत्मा को बुलाऊं, ठीक है। चाहे मेरे को कुछ भी करना, ये कैसे हुआ? क्या करे भाई, चाहे मेरे को कुछ भी करना पड़े, आत्मा को बुलाऊं, उससे बात करने की कोशिश करूं। और यहाँ पर जो भी आत्मा है, मैं आपकी आत्मा की मुक्ति का प्रयास करूंगा और पूरा जो भी मेरे से होगा, ठीक है, बहुत ही जल्दी। अगर आपने मेरे को रास्ता दिया तो, मैं यहाँ पर आने के लायक रहा तो, मैं निवेदन करता हूँ कि मेरे पीछे नहीं आए, मैं यहाँ पर जल्दी लौटूंगा और आपकी मुक्ति का प्रबंध करेंगे, ठीक है अशोक भाई। यहाँ से निकलते हैं पहले, आ जाओ। कोई रोने की आवाज़ भी आ रही है। थोड़ा सा वहां से दूर हट चुका हूं मैं, ठीक है। सबसे पहले एक चीज, बहुत दुख होता है, और देखो यार, ऐसी चीजों को फील करना, ऐसी चीजों से बातें करना बहुत मुश्किल काम है, सभी जानते हैं। और इनका क्या रिजल्ट होता है ये भी आप अच्छे तरीके से जानते हो, ठीक है। आज यहाँ पर भगवान खुदा न खास्ता कुछ भी नहीं हो मेरे को, या मेरी मौत हो जाए, ठीक है, यहाँ पर कुछ भी करते हुए, इसका जिम्मेदार मैं खुद हूँ। मैं वीडियो में, अधिकतर वीडियो में मैं ये बोलता हूँ कि इसका जिम्मेदार मैं खुद हूँ। चाहे मेरे को कोई भी बुलाता है और मेरे साथ में जा सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मेरे साथ में कोई आ नहीं सकता, जो जिसकी इच्छा हो वो आ सकता हो, ठीक है। पर अगर कुछ भी हुआ उसकी जिम्मेदारी मेरी नहीं होगी, क्योंकि हाल ही में यार मेरी एक वीडियो आई थी, एक मरी हुई लड़की का हमने जन्मदिन सेलिब्रेट किया था, और वहां से एक भाई थे अपने, उनको लेके गया था मैं। तो यार सच बताऊं ना, उनके घर वाले थे ना, मतलब उन्होंने इतना टॉर्चर किया था मेरे को, और उसकी जिद थी या कुछ भी था मेरे को पता नहीं है, पर यार बहुत कुछ सुनना पड़ा था मेरे को, ठीक है। तो मैं आगे से ऐसी गलती नहीं करूंगा, ठीक है ना। और मैंने फिर पहले ही बोला था कि यार मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, पर अब वो ठीक है। बहुत से कमेंट आ रहे थे कि जय भाई के क्या हुआ, तो वो ठीक है अब, और अभी बेड रेस्ट पर है, ठीक है ना। उनको खून की उल्टी हुई थी या क्या हुआ था मेरे पास समझ में नहीं आया, बेहोश हो गए थे वो, बस हॉस्पिटल लेके गया था उनको, क्योंकि सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी यार हॉस्पिटल ही होती है, ठीक है। उसके बाद में हुआ जो भी हुआ जो। तो बस आपसे निवेदन है कि ऐसा कुछ भी करने की कोशिश ना करें, और सभी को प्यार ढेर सारा। यहाँ से निकलते हैं, वापस यहाँ पर आऊँगा मैं, और वीडियो जल्दी देखने को मिलेगी आपको, जो भी होगा जो आपके सामने होगा। गुड नाइट, शुभ रात्रि, आज हो।